मिस्टर अनिल प्लीज पिक अप द कॉल। अनिल जी आप कहाँ पर हैं? आपके सगे संबंधी ने आपको तहे दिल से याद किया है, कृपया करके अपना फोन का रिंग उठा लीजिए। मिस्टर अनिल प्लीज पिक अप द कॉल। अनिल जी आपसे कोई बहुत जरूरी बात करना चाहता है, कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए अनिल जी।